तो भाई अभी इवनिंग राइड पे हम लोग निकल चुके हैं। अमित और बाकी के लोग स्विफ्ट में हैं। भाई क्या स्विफ्ट लग रही है भाई, रुक जा भाई। तो अभी दिखाते हैं आपको इवनिंग राइड। गाड़ी उठ नहीं रही भाई, रोड अच्छा मिला है तो सोचा कि आप लोगों को भी थोड़ा दिखा दूं। ये है उत्तराखंड का नज़ारा, सामने पहाड़ी दिख रही है, बहुत मस्त दिख रही है यहाँ से भाई। इधर कोई ट्रैफिक की समस्या नहीं भाई, मतलब हम लोग शहर से अलग जा रहे हैं, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है। भाई रिएक्शन तो वैसे मिलते हैं, पूछो मत। अरे वाह वाह वाह, अरे वाह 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 वाह, क्या रिएक्शन है भाई। तो भाई हम लोग आ चुके हैं पहाड़ के बीच में। और भाई रोड और नज़ारा देख सकते हो। आवाज़ सुनो भाई। ये रोड में ज़्यादा बम्प्स है, अरे बाप रे। स्विफ्ट तो दूर दूर तक दिखाई भी नहीं दे रही भाई। क्या लोकेशन है भाई, देहरादून रायपुर। ये देखो भाई नज़ारा देखो, ये भाई इतना प्यारा दिख रहा है ना, पूछो मत। और छोटे छोटे घर भी है। कुछ भी हो भाई, लोकेशन तो एक नंबर ज़बरदस्त होने वाला है भाई। ये लोकेशन चेक करो भाई, पूरा हरियाली है भाई। ये नज़ारा चेक करो भाई, आवाज़ सुनो। अरे रे रे, ओ क्या रोड है भाई, मक्खन। ओवरटेक, अरे रे रे, पुलिस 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 भाई। बाकी भाई लोकेशन तो एक नंबर जबरदस्त है भाई, चेक करो। भाई इसके पीछे वाला ब्रेक पता नहीं लगते नहीं है, क्या है एबीएस की वजह से पता नहीं, लेकिन आगे वाला तो भाई जहाँ मारूँ ना गाड़ी पलटी हो जाएगी। ओ नो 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 भाई, लोकेशन चेक करो। मुझे तो इतना मजा आ रहा है भाई चलाने में इधर, पूछो मत।
टाटा। भाई जो भी बंदा देखता है इतना तो जरूर बोलता है भाई गजब, उसको थैंक यू बोलना पड़ता है, टाटा करना पड़ता है भाई। लेकिन ऐसा हुआ हम आ गए आगे और ये भी हमारे साथ आगे आके बोल रहे हैं कि अब यू टर्न पीछे नहीं चलना है।